जरा ये सुनो। मंजिल नूर थी, रास्ता न था आसान। कहानी शुरू से शुरू करते हैं। कल मैं छत पे बैठ के एक म्यूजिक वीडियो देख रहा था तो मेरे खुराफाती दिमाग में आया कि अब मैं भी म्यूजिक वीडियो बनाऊंगा। फिर मैं पहुंचा एक म्यूजिक स्टूडियो और उनके रेट सुन के मेरा तो दिमाग ही हिल गया। भाई गाना बन जाएगा, 80,000 लगेगा। फिर मैं उसी स्टूडियो से प्रोड्यूसर को चकमा देके सीक्रेट पेन ड्राइव उठा लाया। जिस ड्राइव के अंदर मेरे को एक ऐसा सीक्रेट टूल मिला जिसका यूज करके तुम कितने भी गाने बना सकते हो, बिना कोई रिकॉर्डिंग के, बिना कोई वोकल्स के। तुम्हें सिंपली लिरिक्स चैटजीपीटी से लिखवा के इस सीक्रेट टूल पे आके पेस्ट कर देनी है और यहाँ पे तुम्हें बता देना है कि तुम्हें किस टाइप का गाना चाहिए। लाइक दोस्तों, अब मैंने रिकॉर्डिंग करना स्टार्ट कर दिया है, तो चलिए मैं कुछ सेंटेंस बोलता हूँ। मुझे क्रिकेट पसंद है पर मुझे क्रिकेट नहीं पसंद। तुम्हें क्रिकेट पसंद है पर तुम्हें फुटबॉल भी ज़्यादा पसंद है। मुझे WWE ज़्यादा पसंद है और मेरा फेवरेट WWE सुपरस्टार मतलब एक लेजेंड है। अभी मेरा फेवरेट WWE रेसलर तो अंडरटेकर है, पर फिलहाल मेरा ड्रू मैकिंटायर है। वो एकदम डिज़र्व करता है। और जो सेकंड नंबर दोस्तों, अब मैंने रिकॉर्डिंग करना स्टार्ट कर दोस्तों, अब मैंने रिकॉर्डिंग करना स्टार्ट कर दिया है, तो चलिए मैं कुछ सेंटेंस बोलता हूँ। मुझे क्रिकेट पसंद है पर मुझे क्रिकेट नहीं पसंद। तुम्हें क्रिकेट पसंद है पर तुम्हें फुटबॉल भी ज़्यादा पसंद है। मुझे WWE ज़्यादा पसंद है और मेरा फेवरेट WWE सुपरस्टार मतलब एक लेजेंड है। अभी मेरा फेवरेट WWE रेसलर तो अंडरटेकर है, पर फिलहाल मेरा ड्रू मैकिंटायर है। वो एकदम डिजर्व करता है। और जो सेकंड नंबर पे है वो कोडी रोड्स है। दोस्तों, अब मैंने रिकॉर्डिंग करना स्टार्ट कर दिया है, तो चलिए मैं कुछ सेंटेंस बोलता हूँ। मुझे क्रिकेट पसंद है पर मुझे क्रिकेट नहीं पसंद। तुम्हें क्रिकेट पसंद है पर तुम्हें फुटबॉल भी ज़्यादा पसंद है। मुझे WWE ज़्यादा पसंद है और मेरा फेवरेट WWE सुपरस्टार मतलब एक लेजेंड है। अभी मेरा फेवरेट WWE रेसलर तो अंडरटेकर है, पर फिलहाल मेरा ड्रू मैकिंटायर है। वो एकदम डिज़र्व करता है। और जो सेकंड नंबर पे है वो कोडी रोड्स है। दोस्तों, अब मैंने रिकॉर्डिंग करना स्टार्ट कर दिया है, तो चलिए मैं कुछ सेंटेंस बोलता हूँ। मुझे क्रिकेट पसंद है पर मुझे क्रिकेट नहीं पसंद। तुम्हें क्रिकेट पसंद है पर तुम्हें फुटबॉल भी ज़्यादा पसंद है। मुझे WWE ज़्यादा पसंद है और मेरा फेवरेट WWE सुपरस्टार मतलब एक लेजेंड है। अभी मेरा फेवरेट WWE रेसलर तो अंडरटेकर है, पर फिलहाल मेरा ड्रू मैकिंटायर है। वो एकदम डिजर्व करता है। और जो सेकंड नंबर पे है वो कोडी रोड्स है। दोस्तों, अब मैंने रिकॉर्डिंग करना स्टार्ट कर दिया है, तो चलिए मैं कुछ सेंटेंस बोलता हूँ। मुझे क्रिकेट पसंद है पर मुझे क्रिकेट नहीं पसंद। तुम्हें क्रिकेट पसंद है पर तुम्हें फुटबॉल भी ज़्यादा पसंद है। मुझे WWE ज़्यादा पसंद है और मेरा फेवरेट WWE सुपरस्टार मतलब एक लेजेंड है। अभी मेरा फेवरेट WWE। दोस्तों, अब मैंने रिकॉर्डिंग करना स्टार्ट कर दिया है। दोस्तों, अब मैंने रिकॉर्डिंग करना स्टार्ट कर दिया है, तो चलिए मैं कुछ सेंटेंस बोलता हूँ। मुझे क्रिकेट पसंद है पर मुझे क्रिकेट नहीं पसंद। तुम्हें क्रिकेट पसंद है पर तुम्हें। दोस्तों, अब मैंने रिकॉर्डिंग करना स्टार्ट कर दिया है, तो चलिए मैं कुछ सेंटेंस बोलता हूँ। दोस्तों, अब मैंने रिकॉर्डिंग करना स्टार्ट कर दिया है, तो चलिए मैं कुछ सेंटेंस बोलता हूँ। मुझे क्रिकेट पसंद है पर मुझे क्रिकेट नहीं पसंद। तुम्हें क्रिकेट पसंद है पर तुम्हें फुटबॉल भी ज़्यादा पसंद है। मुझे WWE ज़्यादा पसंद है और मेरा फेवरेट WWE सुपरस्टार मतलब एक लेजेंड है। अभी मेरा फेवरेट WWE रेसलर तो अंडरटेकर है, पर फिलहाल मेरा ड्रू मैकिंटायर है। वो एकदम डिजर्व करता है। और जो सेकंड नंबर पे है वो कोडी रोड्स है। दोस्तों,
अब मैंने रिकॉर्डिंग करना स्टार्ट दोस्तों अब मैंने रिकॉर्डिंग करना स्टार्ट कर दिया है, तो चलिए मैं कुछ सेंटेंस बोलता हूँ। फेवरेट WWE सुपरस्टार मतलब एक लेजेंड है। अभी मेरा फेवरेट WWE रेसलर तो अंडरटेकर है, पर फिलहाल मेरा ड्रू मैकिंटायर है। वो एकदम डिज़र्व करता है। और जो सेकंड नंबर पे है वो कोडी रोड्स है। दोस्तों अब मैंने रिकॉर्डिंग करना स्टार्ट कर दिया है। दोस्तों अब मैंने रिकॉर्डिंग करना स्टार्ट कर दिया है। दोस्तों अब मैंने रिकॉर्डिंग करना स्टार्ट कर दिया। दोस्तों अब मैंने रिकॉर्डिंग करना स्टार्ट कर दिया है, तो चलिए मैं कुछ सेंटेंस बोलता हूँ। मुझे क्रिकेट पसंद है पर मुझे क्रिकेट नहीं पसंद। तुम्हें क्रिकेट पसंद है पर तुम्हें फुटबॉल भी ज्यादा पसंद। मेरा फेवरेट WWE रेसलर तो अंडरटेकर है, पर फिलहाल मेरा ड्रू मैकिंटायर है। वो एकदम डिजर्व करता है। और जो सेकंड नंबर पे है वो कोडी रोड्स है। दोस्तों अब मैंने पसंद है और मेरा फेवरेट दोस्तों अब मैंने रिकॉर्डिंग करना स्टार्ट कर दिया है, तो चलिए मैं कुछ सेंटेंस बोलता हूँ। मुझे क्रिकेट पसंद है पर मुझे मेरा फेवरेट WWE रेसलर तो अंडरटेकर है, पर फिलहाल क्रिकेट नहीं पसंद। तुम्हें क्रिकेट मुझे क्रिकेट पसंद मतलब एक लेजेंड है। अभी मेरा फेवरेट WWE रेसलर तो पसंद है और मेरा फेवरेट WWE सुपरस्टार मतलब एक लेजेंड है। अभी मेरा फेवरेट WWE रेसलर तो अंडरटेकर है, पर फिलहाल मेरा ड्रू मैकिंटायर ज़्यादा पसंद है। और मेरा फेवरेट WWE सुपरस्टार भी ज़्यादा पसंद है। मुझे WWE ज़्यादा पसंद है और मेरा फेवरेट WWE सुपरस्टार मतलब एक लेजेंड है। अभी मेरा फेवरेट WWE रेसलर तो अंडरटेकर है, पर फिलहाल मेरा ड्रू मैकिंटायर है। वो एकदम डिजर्व करता है। और जो सेकंड नंबर पे है वो कोडी रोड्स है। ज़्यादा पसंद है। मुझे WWE ज़्यादा पसंद है और मेरा फेवरेट WWE सुपरस्टार पसंद है और मेरा फेवरेट WWE सुपरस्टार WWE ज़्यादा पसंद है और मेरा फेवरेट WWE सुपरस्टार मतलब एक लेजेंड है। अभी मेरा फेवरेट WWE रेसलर तो ज़्यादा पसंद है और मेरा फेवरेट WWE सुपरस्टार मतलब एक लेजेंड है। अभी मेरा फेवरेट WWE रेसलर तो अंडरटेकर है, पर फिलहाल मेरा ड्रू मैकिंटायर है। और मेरा फेवरेट WWE सुपरस्टार मतलब एक लेजेंड है। अभी मेरा फेवरेट WWE रेसलर तो अंडरटेकर है, पर मतलब एक लेजेंड है। अभी मेरा फेवरेट WWE रेसलर तो अंडरटेकर है, पर फिलहाल मेरा ड्रू मैकिंटायर है।